नाशिक शहरातील सातपूर परिसरात दिनांक पंधरा ऑगस्ट रोजी यादव संघ मुंबई शाखा नाशिकच्या वतीने श्रीकृष्ण जन्माष्टमी महोत्सव मोठ्या भक्तिभावात आणि जल्लोषात साजरा करण्यात आला या भव्य कार्यक्रमात केवळ हिंदी भाषिक समाज बांधवच तर नाशिक शहर आणि सातपूर परिसरातील विविध धर्मियांनीही मोठ्या संख्येने उपस्थित राहून सर्व धर्म समभावाचा सुंदर संदेश दिला कार्यक्रमाची सुरुवात संध्याकाळी सात वाजता झाली भाविक भक्तांनी जय सहभागी होत हाती घोडा पालकी जय कन्हैया लाल की राधे राधे बाके बिहारी की जय अशा घोषणांनी परिसर दुमदुमून टाकला रात्री बारा वाजता श्रीकृष्ण जन्म सोहळा विविध आरत्या आणि भजनांच्या स्वरांनी संपन्न झाला हिंदी भाषिक भजन गायकांचा विशेष कार्यक्रम प्रमोद तिवारी विकास कुमार प्रिया व त्यांच्या सहकारांनी उपस्थित भाविकांना भक्तीगीतांनी मंत्रमुग्ध केले विशेष म्हणजे प्रिया यांनी भोजपुरी लोकगीताचा ठेका धरून रंगदार ठुमकीही लावले माजी नगरसेवक सलीम प्रमुख पाहुणे म्हणून उपस्थित राहिले त्यांनी आपल्या मनोगतात सांगितले की सातपूर भागात हिंदी भाषिक समाज अनेक वर्षांपासून वास्तव्यास असून ते सर्व धर्म समभावाने इथल्या समाज जीवनात मिसळले आहेत आजच्या कार्यक्रमातून एकतेचा आणि ब्रदरहूडचा संदेश दिसून येतो मेरा यहां पर जिक्र किया मैं अतिथि बोलकर अतिथि बोलकर आप मुझे शर्मिंदा कर दिए मैं अतिथि आत, नहीं हूं मैं आपके परिवार का एक घटक हूं और कैलाश जी आश्वासन नेता लोग देते हैं मैं नेता नहीं हूं आ, मैंने जो जिम्मा होता है मैंने यहां पर जो जिम्मा लिया है तो जिम्मा मैं पूरा ही करने वाला हूं मैं जो वचन देता हूं भगवान श्री कृष्ण की जन्माष्टमी का प्रोग्राम है और इस इस प्रोग्राम में मैंने जो भी आपको वचन दिया है वो वचन मैं जरूर पूरा करूंगा बोलना मैं ठीक नहीं समझता हूं लेकिन बोलना चाहिए मामा जी बोले आपका यहाँ पर स्वागत किया जाएगा बोले स्वागत अपना जो पवित्र पवित्र ग्रंथ है गीता देकर आपका स्वागत किया जाएगा मतलब गीता हो कुरान हो ये सभी गीता में भी मनुष्य जाति के लिए अच्छा ही लिखा है और कुरान में भी जो भी लिखा है मनुष्य जाति के लिए अच्छा लिखा है हम सब भारतवासी है आपको आपको हमको सबको मिलकर इस देश के उन्नति के लिए महाराष्ट्र के उन्नति के लिए नासिक शहर के उन्नति के लिए आप, आप, आप सबको, हम सबको मिलकर एक साथ काम करना है क्योंकि तो यादव जो तो जितने भी पदाधिकारी यहाँ पर बैठे मेरा उनका कई सालों से एक करीब रिश्ता है आप भी रिश्ता निभाते हैं और मैं भी रिश्ता निभाता हूं मैं वापस आपको भगवान श्री कृष्ण तो जन्माष्टमी का बहुत बहुत मुबारकबाद देता हूं मैं जो वचन दिया हूं वचन मैं पूरा करने वाला हूं भी आप बिल्कुल निबान रहिए धन्यवाद क्रमात उपस्थित प्रत्येक भाविकाला भगवद्गीता देण्यात आली तसेच सर्वांना प्रसादाचे वाटप करण्यात आले रात्री जन्म सोहळा पार पडल्यावर भाविकांसाठी महाप्रसादाचे आयोजन यादव संघ शाखा नाशिकच्या वतीने करण्यात आले होते कार्यक्रमाचे कैलास यादव यांनी प्रभावीपणे केले यशस्वी आयोजनासाठी अध्यक्ष संपतीराम यादव उपाध्यक्ष सुभाषचंद्र यादव नन्नेलाल यादव महाविकास कैलास सोनई यादव कोषाध्यक्ष अध्यक्ष शिवधनी सिंग यादव सह कोश बाबुलाल यादव आदी पदाधिकारी व कार्यकर्त्यांनी परिश्रम घेतले संघाच्या सदस्यांनी व्यक्त केले की नाशिक ही आमची कर्मभूमी आहे येथे श्री कृष्ण जन्माष्टमी साजरी करण्याची संधी आम्हाला मिळते ते स्थानिक समाजाच्या सात सहकार्यामुळेच पुढेही आम्ही समाज हितासाठी सेवा करीत राहू विगत हम लोग श्री कृष्ण जन्मोत्सव का कार्यक्रम मना रे है यहां पर... सर्वधर्म के लोग सभी जातियों लो, सभी के लोग सभी पार्टियों के लोग हम लोग राजनीति से उठकर सभी को एक साथ लेकर के चलते हैं हम यहाँ पर रह रहे हैं बचपन से विगत पचास साठ सालों से हमारी जनरेशन यहाँ पे भी चल रही है तो हम लोगों को अगर हम जाति का भाषा का भेदभाव करेंगे तो ये हमारे लिए नहीं हमारे पूरे समाज के लिए अनुचित है और हम इसका खंडन भी करते हैं हम जहाँ रह रहे हैं वो हमारी माता है हम उसको अपनी माता के समान समझते हैं इस धरती को हम नमन करते हैं कि ये हमें इतना प्रेम भाव से स्वीकार किया है तो मैं सभी यहाँ के राजनेताओं का चाहे किसी भी दल के हो, सभी को हम लोग आमंत्रित करते हैं सभी लोगों से हमारे अच्छे स्वभाव है सबके साथ हम लोग मिलजुल अच्छे से हर्षोल्लास के साथ कार्यक्रम मनाते हैं हर साल ये विगत हम लोग का चलते आ रहा है अगले साल अभी हम लोग क्या करेंगे कि जैसे कुछ त्रुटियाँ रह गई है जैसे मंडप का कुछ काम है छोटा है हमारे स्कूल का कार्यक्रम चल रहा है तो हम लोग समाज में प्रचार प्रसार की कहीं अगर कमी रह गई तो हम उसको दूर करेंगे लोगों को आह्वान करेंगे ज्यादा से ज्यादा संख्या में लोग हमसे जुड़े हमारे कार्यक्रम का विस्तार हो समाज का विस्तार हो समाज कल्याण की बात हो सबका कल्याण हो देखिए ये तो समाज की विडंबना है कि जो नया जनरेशन है वो अभी धर्म कर्म से थोड़ा इतना अटैच नहीं हो रहा है तो उसके लिए जो हम लोग जैसे लोग हैं बाकी हमारे वरिष्ठ सदस्य निरंतर ये लोगों में जनभावना में प्रचार प्रसार कर रहे हैं और हमें आशा है कि बहुत जल्द ही जो नई पीढ़ी है वो भी धर्म कर्म में अपना तक बढ़ चढ़ हिस्सा लेगी कई वर्षों से यादव संघ बम्बई शाखा नासिक श्री कृष्ण भगवान जयंती मनाता है कृष्ण भगवान का जन्म होता है और यह हर्षोल्लास के साथ मनाया जाता है यह भी यादव संघ मुंबई शाखा की शाखा नासिक की जमीन पर मनाया जाता है ये 2011 से कंटिन्यू यह प्रोग्राम चालू है और इसमें भारी संख्या में श्री कृष्ण के भक्त हिस्सा लेते हैं और उसका तो स्वादन करते हैं और यहाँ पे यादव संघ मुंबई शाखा नासिक का ही एक विद्यालय बनने वाला है जिसका काम चालू है धीरे धीरे अभी काम शुरू होगा आप लोगों से यह गुजारिश है कि आप लोग निरंतर समाज से जुड़े रहिए और निरंतर सहयोग करते रहिए इन शुभकामनाओं के साथ अपनी ये शुभेच्छा या सोहळ्यासाठी सातपूर पोलिसांनी चोख बंदोबस्त ठेवला होता त्यांचा देखील संघाच्या वतीने सत्कार करून कृतज्ञता व्यक्त करण्यात आली या सोहळ्याच्या यशस्वी आयोजनात नरसिंग यादव राधेश्याम यादव देवलाली चंद्रिका यादव शिवशंकर यादव आरबी यादव राम भरत यादव सोनई यादव रामनयन यादव जगदीश यादव भुलेश्वर यादव राम यादव टुनटुन यादव प्राशू यादव नगीना यादव सूरज यादव अंश यादव सुरेंद्र डी यादव हनुमान यादव शिवप्रकाश यादव ओमप्रकाश यादव झगरू यादव दुर्गेश यादव आद्यशंकर यादव रामखेलावन यादव आलोक यादव राम आशिष यादव संतोष यादव प्रफुल सिंग आदींनी अथक परिश्रम घेतले अशा प्रकारे नाशिकच्या सातपूर परिसरात श्रीकृष्ण जन्माष्टमी महोत्सव भक्ती आनंद आणि समभावाचा संदेश देत यशस्वीरित्या संपन्न झाला